नमस्कार दोस्तों, स्वागत है चैनल पे। दोस्तों ये हमारे पंखे हैं पुराने वाले। आपने कहते हुए सुना होगा लोगों को कि हमारे जो पुराने पंखे हैं वो 30-30 40-40 साल से भी चल रहे हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो किस तरीके से बनावट होती थी और इसमें क्या ऑप्शंस होते थे ऑयलिंग ग्रीसिंग करने के, आज हम बताएंगे। आप यदि आपके पास भी इसी तरीके के पंखे हैं तो आप घर पर ही उसको सर्विस कर सकते हैं, और सर्विस के अलावा इसमें कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। बेरिंग वगैरह इसके कभी भी ख़राब नहीं होते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो आपको नीचे डिज़ाइन दिख रही है, ये भी कोई डिज़ाइन नहीं है, ये ऑप्शंस आपको इसमें ऑयलिंग करने का या फिर ग्रीस डालने का। हर पंखे के अंदर पहले से ही इस तरीके के ऑप्शंस दिए हुए होते थे कि ताकि आप इसको घर पे ही ठीक कर सकें, क्योंकि बेरिंग जो जाम होने की समस्या है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम या पहली प्रॉब्लम वहीं से ही चालू होती है पंखे में। तो इसका शॉर्ट आउट वो उन्होंने पहले ही दे रखा था। देखिए दोस्तों, थोड़ा सा ये जाम चल रहा है पंखा हमारा, तो हम इसको मतलब कि बिना खोले, यानी कि इसके बिना ऊपर नीचे कवर खोले ही इसके अंदर ऑयलिंग ग्रीसिंग कर देंगे, और जिस वजह से ये कभी भी ख़राब नहीं होगा। दोस्तों जो पंखे होते थे काफ़ी भारी होते थे पहले के, तो उनको उतारना की बहुत बड़ी समस्या होती थी, तो ये लगे लगे ही ठीक हो जाते थे। ऊपर से इसको खोल लेते थे। देखिए दोस्तों, इस तरीके से ऊपर ये 3 स्क्रू है, इसकी ये प्लेट लगी हुई है, जो आजकल के पंखों में बिल्कुल भी आपको दिखाई नहीं देगी। आजकल के जितने भी पंखे आ रहे हैं यूज़ एंड थ्रो वाले आ रहे हैं, जिसको आपने यूज़ किया, ख़राब होने पे आपने फेंक दिया। आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे जब ऑप्शंस दिया हुआ है तो आपको पूरा पंखा भी खोलने की ज़रूरत नहीं है। तीनों पेच आप जैसे ही खोलेंगे तो ये ऊपर की प्लेट है, ये थोड़ी सी ऊपर और ऊपर हो जाएगी, और आपको नीचे इसके बेरिंग दिखने लगेंगे, क्योंकि ये जो प्लेट होती है बेरिंग को कवर करने के लिए दी हुई होती है, और आपको जब भी ज़रूरत पड़े तो आप इसको रिपेयर भी कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, आपको साफ यहाँ पे बेरिंग नज़र आ रहा है। जो नए पंखे होते हैं उनमें आपको पूरा कवर खोलना पड़ता है, और बेरिंग को इस तरीके से फिट किया जाता है कि बेरिंग निकले ही ना। अब ऊपर तो काम हो गया, अब नीचे देखिए, ये कोई डिज़ाइन नहीं है दोस्तों, ये लग तो आपको डिज़ाइन ही रही है, लेकिन आप इसको खोल सकते हैं। इसमें किसी प्रकार का कोई स्क्रू वगैरह कुछ भी नहीं लगा हुआ है, लेकिन फिर भी ये टिका हुआ है, और इसको खोलना भी आसान है, और ये अपने आप भी नहीं खुलती। यानी कि आप सोचें कि ये चलते चलते गिर ना जाए सर के ऊपर, तो ये कभी भी नहीं गिरेगी। ये अंदर जाके इसके लॉक होते हैं, चौड़े हो जाते हैं, इस वजह से ग्रिप टाइट हो जाती है। अब देखिए दोस्तों, पेचकस की सहायता से आसानी से ऊपर हो जाएगी। यहाँ पे छोटा सा एक होल भी दिया हुआ है, जिसकी सहायता से आप इसको ऊपर कर सकते हैं। अब देखिए इसकी डिज़ाइन अलग हो चुकी है, और अंदर आप देखेंगे तो वापस एक प्लेट लगी हुई है, 3 स्क्रू लगे हुए हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ के ऊपर इसको ऑप्शंस दिए हुए हैं, और काफ़ी अच्छी पैकिंग कर रखी है, ताकि कोई ऑयल की बूंद हो या ग्रीस की बूंद हो वो नीचे ना टपके। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये आपको बेरिंग दिख ही गया है, तो आप यहाँ पे देखिए, ये जो बेरिंग है इसकी छोटी सी एक ग्रिप बनी हुई है, यानी कि सील लगी हुई है बेरिंग के ऊपर। तो इसको आप हटा देंगे। इसको हटाने से भी कोई परेशानी नहीं है ज़्यादा। अब ये हटाने के बाद में आपको देखिए बेरिंग के छर्रे आपको दिख चुके हैं, काफ़ी सूख चुके हैं। तो इसके अंदर आप ऑयल डाल दीजिए, ग्रीस डाल दीजिए, कुछ भी आप डालेंगे तो ये चालू हो जाएगा। ऊपर की तरफ हमने यहाँ पे डाल दिया है, यहाँ पे ऊपर भी आप डाल सकते हैं शाफ्ट के यहाँ पे, या फिर प्लेट को ऊपर करके डालेंगे तो भी ऑयल इसके अंदर आसानी से चला जाएगा, और आपके बेरिंग है वो सूखे हुए हैं, वापस लुब्रिकेंट हो जाएंगे, और काफ़ी अच्छी तरीके से स्मूथली रन करेंगे। इस वजह से आपके पंखे में दोबारा भी कोई ख़राबी नहीं आएगी। क्योंकि दोस्तों जब पंखा चलता है तो गर्म होता है, तो ये जो बेरिंग होते हैं सारा घर्षण इसी के अंदर आता है, इसी के अंदर ही आपका वाइब्रेशन होता है, और यहाँ पे जो ग्रीस वगैरह होता है, काफ़ी गर्मी जब पड़ती है तो ये सूख जाता है, और सूखते सूखते फिर आपस में जाम होने लगता है। तो हल्का सा ऑयल या ग्रीस इसको वापस से लुब्रिकेंट कर देता है। अब देखिए इसको वापस हम फिट कर देंगे, और ये पंखा आपको खोलने की भी ज़रूरत नहीं है, यानी कि ऊपर जो टंगा हुआ होता है उसको भी उतारने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको वहीं पे जहाँ पे लगा हुआ है वहीं पे ही इसको ग्रीसिंग कर सकते हैं। आपने दोस्तों पहले सुना होगा कि पंखे को ग्रीस करना है तो ये इसी तरीके से इसको ग्रीस करते हैं। यदि आप पंखे को खोलेंगे, इतनी ज़्यादा मेहनत करेंगे, तो कई बार क्या होता है कि अंदर की मोटर होती है वो डैमेज हो सकती है, और ये सिर्फ इलेक्ट्रिशियन ही करता है। जबकि इसकी ऑयलिंग ग्रीसिंग आप खुद घर पे भी कर सकते हैं। सिर्फ थोड़ी सी आपको स्क्रू वगैरह खोलने की ही जितनी सी नॉलेज होनी ही चाहिए। अब देखिए कितना स्मूथ हो चुका है, काफ़ी फर्स्ट क्लास हो चुका है। अब आपको लगता है कि ये कभी दोबारा जाम होगा, लेकिन इसमें साल 2 साल के अंदर ये ग्रीसिंग आपको करनी पड़ती है। तो दोस्तों कैसा लगा टॉपिक, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।